नमस्ते, मैं डॉक्टर तुषार नामदेव पारले ठाणे में ज्ञानेश्वर नगर में प्रैक्टिस कर रहा हूँ। मैं राजस्थान औषधालय का दमा-बूटी चूर्ण बहुत दिन से यूज़ कर रहा हूँ पेशेंट के लिए। ज़्यादा करके मैं इसको अस्थमा के लिए और जो क्रोनिक खाँसी रहती है, जो बहुत दिन से खाँसी जाती नहीं पेशेंट की, ये 2 पेशेंट के लिए मैं इसका यूज़ कर रहा हूँ और उसका इफ़ेक्ट भी मुझे बहुत अच्छा मिल रहा है। तो मैं ये आगे भी कंटिन्यू करना चाहूँगा। थैंक यू। हमारा सपना स्वस्थ भारत, रोग मुक्त भारत।